देखो मैं पुलिस वालों की इल्लीगल नकली गाड़ियाँ बनाता हूँ क्योंकि मुझे फौरन से पुलिस वालों की नकली गाड़ियाँ बनाने का ऑर्डर मिला है और मेरे को जो भी रास्ते में बढ़िया गाड़ी मिलती है मैं उसे हाईजैक करके और अपने इलाके में ले जाने के बाद वहाँ पर मैं इसको पुलिस की गाड़ियों के रूप में बदल देता हूँ। और फौरन वालों ने जितना ऑर्डर दिया था मैंने उतनी लगभग गाड़ियाँ बना ली है और तब तक मेरे आदमी जंगली डायनासोर को भी मारकर वहाँ पर ले आते हैं क्योंकि मैं इसको भी बेचता हूँ। इसलिए मैं जल्दी जल्दी पास के गुंडे को 2 गाड़ी डिलीवर करने के लिए जा ही रहा था और जब मैं उससे पेमेंट मांगने लगता हूँ तभी मेरे को पता चलता है कि वो कोई कॉमन गुंडा नहीं बल्कि पुलिस वालों का आदमी है। इसलिए मैं गुस्से में उस आदमी को मार देता हूँ और अपनी गाड़ी लेकर वहाँ से भागने लगता हूँ और तभी पुलिस वाले मेरा पीछा करने लगते हैं और मैं घबराकर गाड़ी का कंट्रोल खो देता हूँ और वही मेरा एक्सीडेंट हो जाता है यार। बाकी अगर इसका पार्ट 2 चाहिए तो तुम लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार।